بسم اللہ الرحمن الرحیم میں آپ سارے لوگوں کو سیشن نمبر ٹو لیکچر نمبر ٹو میں ویلکم کرتا ہوں سو ہم نے لاسٹ سیشن میں ہم لوگ دیکھ رہے تھے ہسٹوگرام ایکولائزیشن ہمارے پاس ایک امیج ہے جس کے اندر ہمارے پاس یہ ویلیو گیون ہے ایکس ناٹ کے پہ 778 پکسل پڑے ہیں ایکس ون پہ 1024 ایکس ٹو پہ 860 ایکس تھری پہ 665 ایکس فور پہ 327 ایکس فائیو پہ 246 ایس سکس پہ 123 اور ایکس سیون پہ 82 سو ہم نے اس کے بعد اس امیج کو نارملائز کیا ایکس ناٹ جو میرے پاس امیج کا سائز ہے وہ ہے میرے پاس 64 بائی 64 اگر میں 64 بائی 64 کو کیلکولیٹ کروں تو میرے پاس ٹوٹل امیج کا سائز آ جاتا ہے اراؤنڈ ایک سیکنڈ لیٹ می اوپن اپ دا کیلکولیٹر سو اگر آپ 64 ملٹیپلائی بائی 64 کریں سو جو ٹوٹل آپ کے پاس امیج کا سائز آتا ہے وہ ہے آپ کے پاس 4096 کا سائز آتا ہے اچھا ہم نے کیا کیا کہ ہمیں پتا کہ ہمارے پاس جو بھی امیج ہے وہ ہمارے پاس نارملائز ہونا چاہیے سو نارملائز کرنے کا مطلب ہے کہ 778 شوڈ بی ڈیوائڈیڈ بائی 4096 اور اگر آپ اس کی ویلیو لیں تو آپ کو اس کا ریزلٹنٹ ملے گا 0.19 رائٹ سو آن ایکس ون کے اوپر جو آپ کو ویلیو ملے گی وہ ملے گی 1024 ڈیوائڈیڈ بائی 4096 وچ از ایکویلنٹ ٹو ا ویلیو آف 0.25 اور 860 پہ جب آپ کریں تو 860 بائی 4096 سو دس ول بی ایکویلنٹ ٹو ا ویلیو آف ایٹ سکسٹی پہ ہمارے پاس جو ویلیو ہے 860 ڈیوائڈ 4096 ول بی ایکویلنٹ ٹو 0.21 یہ آپ لوگ ویریفائی بھی کر سکتے ہیں خود کر کے آپ کے پاس اس کا ریزلٹنٹ سیم آنا چاہیے سو اگر آپ ان ویلیوز کو دیکھیں اس گراف پہ سو یہاں سے آپ کو یہ اندازہ ہو جائے گا سو زیرو پہ ہمارے پاس 0.19 کی ویلیو پڑی ہوئی ہے اور ون پہ ہمارے پاس 0.25 پڑا ہوا ہے ٹو پہ ہمارے پاس 0.21 پڑا ہوا ہے تھری پہ ہمارے پاس 0.16 پڑا ہوا ہے فور پہ 0.08 فائیو پہ 0.06 اور سکس پہ 0.03 اور سیون پہ دس از 0.02 رائٹ سو دس از ا بیسیکلی ا نارملائزڈ ہسٹوگرام آف ا ان پٹ امیج سو اس میں رائٹ یا ایکس ایکسس کے اوپر آر ایف کے جو پکسل ہے اور وائی ایکسس کے اوپر ان پکسلس کی پروبیبلٹی پڑی ہوئی ہے کہ کس جگہ کے اوپر آپ کے کتنے پکسل پڑے ہیں سو میں نے اس سے پہلے آپ کو بتایا کہ ہمارا جو کیس ہے یہ کس چیز کا ہے یہ ڈسکریٹ کا کیس ہے ڈسکریٹ کا مطلب ہے کہ ہم پروبیبلٹی ڈسٹریبیوشن فنکشن ڈسکریٹ کا اپلائی کریں گے اور پی ڈی ایف کیا کہتا ہے کہ ان ساری ویلیو کو آپس میں پیچھے سے ایڈ کرتے رہو تو اس کا پی ڈی ایف آپ کو مل جاتا ہے اور ایکولائزڈ جب آپ دیکھیں اگر میں اس کا پی ڈی ایف ڈرا کروں تو پی ڈی ایف میں پہلی ویلیو میرے پاس کیا ہے 0.19 لیٹس ڈرا دا پی ڈی ایف آف دس گراف فرسٹ نیو شیئر اینڈ وائٹ بورڈ سو لیٹ می جسٹ کلیئر دس آل سو ہم اس کا پی ڈی ایف یہاں پہ ڈرا کرتے ہیں کلیئر آل مائی ڈرائنگ سو پہلی ویلیو ہمارے پاس کیا تھی 0.19
first one was the 0.19 value. ये मैं कहता हूँ जी 0.19. Second value है हमारे पास इस केस में 0.25. So 0.19 plus 0.25 will going to give us 0.19 plus 0.25 will be giving me a value equivalent to 0.44. ये value किसके लिए है? Zero के लिए. ये जैसे one पे है तो आपने क्या किया कि 0.19 में पुरानी वैल्यू को ऐड कर दी. जो वन की हमारे पास इस केस में वैल्यू थी वो हमारे पास थी 0.25. सो 0.44 कैसे है? 0.19 प्लस 0.25. सो आपको इससे जो रिजल्टेंट वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी 0.44. और नेक्स्ट हमारे पास है 0.21. सो 0.44 प्लस 0.21 विल गोइंग टू गिव मी अ वैल्यू इक्विवेलेंट टू 0.65. नेक्स्ट एडिंग प्लस 0.16, सो दिस विल गोइंग टू गिव मी वैल्यू इक्विवेलेंट टू 0.81. और जब मैं इन सबको ऐड करता रहूं सो ऑन एंड सो फोर्थ तो मेरे पास जो लास्ट वैल्यू बनेगी वो वन को जाके टच कर देगी. दिस वाज वन टू वन एंड दिस इज फॉर द टू एंड दिस इज फॉर द थ्री. और ये वाली वैल्यू कौन सी आपके पास? 4, 5, 6 और 7 को जब आप फाइनली ऐड करेंगे तो 7 के बाद आपको जो इसके बाद जो सारी वैल्यूज मिलनी चाहिए वो इक्विवेलेंट टू 1 मिलनी चाहिए. सो दिस इज बेसिकली द प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन. बट सिंस दिस इज डिस्क्रीट केस तो डिस्क्रीट का मतलब है कि ये इसका CDF है. कॉमोलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन है ये आपका, राइट? सो लेट्स सी दिस. अब हमारे पास अब हम ना इक्वलाइजेशन का फंक्शन देखते हैं कि इक्वलाइजेशन का फंक्शन कैसे अप्लाई हो रहा था. इक्वलाइजेशन क्या कहती है? इक्वलाइजेशन कहती है कि आप अपनी पुरानी वैल्यूज को ऐड करें और इस फॉर्मूला के थ्रू ऐड करें जो हमने पहले देखा है. एस ऑफ के इज इक्वल टू एल माइनस वन बट विद द प्रोबेबिलिटी ऑफ द वैल्यूज. सो लेट्स सी दिस ओवर हियर. S0 का केस हमारे पास क्या था? 0.19 था और 19 को हमारे हमने पीक वैल्यू से मल्टीप्लाई कराया. सो अगर आप इसको मल्टीप्लाई करें 0.19 को 0.19 मल्टीप्लाई विद 7 यू विल गोइंग टू गेट वैल्यू इक्विवेलेंट टू 1.33. सो दैट्स व्हाई नाउ दिस 0 इज नाउ इक्विवेलेंट टू 1.33. अच्छा जी, अब S1 क्या कहता है? S1 कहता है कि जो पिछली वैल्यू आई है इसको ऐड करो अलोंग विद जो R1 की हम वैल्यू कैलकुलेट कर चुके हैं. R1 की हमने वैल्यू कैलकुलेट की है 0.25. तो इसको भी कर लेते हैं. 0.25 मल्टीप्लाई विद 7 व्हिच इज गिविंग मी 1.75 प्लस 1.33. सो रिजल्टेंट हमारे पास क्या आ गया? 3.8. सो फॉर S2 हम सेम ऑपरेशन करेंगे. 3.08 इसमें ऐड होगा बाद में. सो S2 के ऊपर हमें पता है कि हमारे पास वैल्यू पड़ी हुई थी 0.21 मल्टीप्लाई विद 7 व्हिच इज गिविंग मी 1.47 प्लस 3.08. सो रिजल्टेंट मुझे क्या मिल गया? 4.55. और S3 को हम इसी तरह सेम कैलकुलेट कर लेंगे. S3 की वैल्यू मुझे पता है मेरे पास है 0.16 मल्टीप्लाई विथ 7 इट इज गिविंग मी 1.12. सो 1.12 विल बी एडेड विद 4.55. सो दिस इज गिविंग मी 5.67. सो ऑन एंड सो फोर्थ.
ये वैल्यू सारी आपस में ऐड होती रहेंगी और आपको इक्वलाइज्ड वैल्यू मिल जाएंगी। सो यहां से अगर आप देखें तो ये अब इसकी इक्वलाइज्ड वैल्यू थी, ये इसकी इनपुट वैल्यू थी अगर हम इन सिर्फ इन दोनों ग्राफ्स को देखते हैं। ये इनपुट वैल्यू थी, ये जीरो किस पे मैप हुआ था, 0.19 पे। अब जीरो की नई वैल्यू हमने कहां पे मैप कर दी है, वो 1.33 पे मैप कर दी है। वन किस पे मैप कर दी है, 3.08 पे। टू किस पे मैप कर दिया, 4.55 पे। थ्री मैप कर दिया 5.67 पे। फोर मैप कर दिया 6.23 पे। फाइव मैप कर दिया 6.65 पे। और सिक्स मैप कर दिया 6.86 पे। और सेवन मैप कर दिया 7 पे। अच्छा, नाउ दिस इज अ क्वेश्चन। हमारे पास इमेज प्रोसेसिंग के अंदर देयर इज नथिंग सच एज पॉइंट की वैल्यू हमारे पास नहीं होती। सलमान थोड़ा वेट में। अच्छा जी, ओके। सो हमारे पास जो इक्वलाइजेशन करने के बाद वैल्यूज आई हैं, ये मेरे पास क्या है, एक पॉइंट की वैल्यू। सो जब आप वैल्यू को इक्वलाइज कर देते हैं तो इसके बाद हम अगला ऑपरेशन क्या करते हैं, हम एस की वैल्यू को राउंड कर देते हैं ताकि हमारे पास इसका इक्वलाइज्ड वैल्यू हमारे पास अटेन हो सके। सो दैट्स व्हाई आवर लाइन इज रिटन, वी राउंड द एस वैल्यूज टू गेट वैल्यूज ऑफ द इक्वलाइज्ड हिस्टोग्राम। सो मेरे पास इनपुट इमेज की जो वैल्यू पहले मैप हुई थी जीरो पे, जीरो की जितनी वैल्यूज थी अब वो मैप हो गई वन पे, और वन की वैल्यूज मैप हो गई थ्री पे, टू की वैल्यूज मैप होगी फोर पे, थ्री की वैल्यूज होगी फाइव पे, और फोर की वैल्यूज सिक्स पे, एंड फाइव की वैल्यूज भी सिक्स पे, और सिक्स की वैल्यू भी सिक्स पे, और सेवन की वैल्यू सिक्स पे। दैट्स वाई आप देखें कि जो सिक्स वाले वैल्यू है इसका ग्राफ ज्यादा है बाकियों के मुकाबले में, और ये वाला जो हिस्टोग्राम है ये एक आपका इक्वलाइज्ड हिस्टोग्राम है जिसमें आपकी वैल्यू इक्वलाइज हुई हुई है। अब किसी का यहाँ से इक्वलाइजेशन से रिलेटिंग कोई क्वेश्चन है, प्लीज आस्क मी नाउ। आई एम स्टॉपिंग ओवर हियर, और मैं आपको सिर्फ इसके रिजल्ट्स दिखा रहा हूँ कि इक्वलाइजेशन के बाद क्या रिजल्ट्स है। ये इनपुट इमेज था, इसको हमने इक्वलाइज किया तो हमारा सारा ग्राफ पॉपुलेट हो गया। ये हमें पता है, अगर मैं इस इमेज को देखूं तो आई ऑलरेडी नो कि ये वाला जो इमेज है इसका इक्वलाइजेशन, इसका हिस्टोग्राम का होना चाहिए, इसको वाइट साइड पे होना चाहिए। और इक्वलाइजेशन करने के बाद क्या हो गया, ये कंप्लीट स्प्रेड हो गया। ये मेरे पास ऐसा इमेज है जिसका ग्राफ बिफोर इक्वलाइजेशन मिड में स्प्रेड होना चाहिए, सिर्फ छोटे से दरमियान में, और इक्वलाइज करने के बाद आगे चला गया। और ये जो ग्राफ है ये एक ऑलरेडी अच्छा इक्वलाइज था, तो इसका रिजल्ट हमारे पास बेहतर हो गया था हमारा। ओके जी, अब आई एम स्टॉपिंग ओवर हियर फॉर द हिस्टोग्राम इक्वलाइजेशन पॉइंट। अब आप लोगों में से किसी का इक्वलाइजेशन से रिलेटिंग कोई सवाल है तो वो मेरे से पूछें, हिस्टोग्राम इक्वलाइजेशन हमने किस तरह करके परफॉर्म किया। हाँ जी, मैं लेकर पूछें। ये मलाइका ने कोई क्वेश्चन पूछे, सर बुक में तो इक्वलाइज हिस्टोग्राम एस के वैल्यूज का दोबारा पीडीएफ बना। ओके, लेट्स सी। अच्छा, अब हमने ये यहां तक आई होप कि आपको इक्वलाइजेशन का समझ आ गया होगा। नाउ लेट्स सी कि इसके बाद हमने क्या किया हुआ है कि दोबारा से इसका पीडीएफ रीकैलकुलेट किया हुआ है। दोबारा से हमने इसका पीडीएफ ये अटेन किया हुआ है।
एस ऑफ के का. अच्छा मैं ये आई डोंट वॉन्ट कि मैं दो चीजों को इसमें क्रम्बल आउट करूँ. सो नेक्स्ट लेक्चर के अंदर जो है ना मैं आपको इसका जो पी डी एफ ड्रॉ हुआ है ना आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन दिस के इसका पी डी एफ हमने दोबारा से किस तरह अटेन किया है. दिस इज नथिंग बट अ सी डी एफ ऑफ द ग्राफ एंड और ये वाला जो ग्राफ है ना इसकी री रिप्रेजेंटेशन ये वाले इस ग्राफ में अटेन हुई हुई है. बिकॉज यहाँ पे अगर आप जो ग्राफ देख रहे हैं ये वाला नोटेशन सो अगर आप ये वाला ग्राफ देखें इसमें क्या था ये जो जीरो की वैल्यू थी अब ये खत्म हो गई है. ये कहाँ पे आके मैप हुई है इस वन पे मैप हुई हुई है. टू की आपके पास एक वैल्यू थी जो हमारे पास प्रीवियस केस में मैप हुई हुई है 0.21 पे और अब इस केस के अंदर ये वैल्यू प्रेजेंट नहीं है. थ्री की वैल्यू मेरे पास प्रीवियस केस के अंदर मैप थी एट 0.16 वेयर एज इन द न्यू केस हमारे पास जो थ्री की वैल्यू है वो एक मिनट जी अटेन थ्री की वैल्यू मेरे पास आ गई है 5.67 पर. अच्छा एनीवेज मैं जो इक्वलाइजेशन का आगे हमने जो नॉर्मलाइज या पीडीएफ ग्राफ दिया है आई विल ट्राई कि मैं आप नेक्स्ट लेक्चर में फिर आपको एक्सप्लेन करूँ ताकि हमारे पास चीज़ें जो है ना बारी बारी करके लोग इसे अब्सॉर्ब कर सकें. नोटेशन क्लियर ऑल माई ड्रॉइंग्स. अच्छा दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक. सो लाइकली चांस है कि हम टमोरो वी विल गोइंग टू हैव अ क्विज फॉर इक्वलाइजेशन. आपको हिस्टोग्राम ड्रॉ करना आना चाहिए. एक सेकेंड सो टमोरो वी विल हैव अ क्विज जिसमें आपको हिस्टोग्राम ड्रॉ करना आना चाहिए और फिर उसके बाद इक्वलाइज हिस्टोग्राम का पता होना चाहिए कि वो आप किस तरह ड्रॉ कर सकते हैं. ओके जी सो आई एम सर क्या सिनेरियो होगा कैसे दोबारा रिपीट करें अब्दुल्ला सर क्विज का क्या सिनेरियो होगा क्विज कैसे होगा. अच्छा क्विज आपका ऑनलाइन ही लिया जाएगा. मैं क्विज आपको पोस्ट करूंगा यहां से इसी के ऊपर जूम पे पोस्ट करूंगा क्विज और मैं यहीं पे स्क्रीन शेयर करूंगा. आपके पास क्विज को करने के लिए 15 मिनट्स होंगे और 15 मिनट्स में आपने क्विज सॉल्व करके टर्न इट इन पे अपलोड करना है. क्विज आपका टर्न इट इन पे चेक होगा. ओके जी आई एम स्टॉपिंग माय रिकॉर्डिंग ओवर हियर. सो दैट इज इट फॉर टुडे. सो टुडे वी हैव कवर्ड टू टॉपिक्स जिसमें हमने आज देखा हिस्टोग्राम और फिर हमने कॉमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन देखा प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन देखा और फिर हमने हिस्टोग्राम इक्वलाइजेशन का टॉपिक कवर किया. ओके जी दैट इज इट फॉर टुडे. थैंक यू.